बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आपके साथ इंतहाई दुखी दिल से मैं ये वीडियो शेयर करने जा रही हूँ जहाँ पर बारिश में एक माँ मदद के लिए पुकारती रही लेकिन कोई उसकी मदद को ना आया। आपके साथ ये वीडियो शेयर करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारा पाकिस्तान यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक बआसानी पहुँच सके। नाजरीन, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि एक बूढ़ी अम्मा बारिश के पानी में डूब रही हैं और वो लोगों को मदद के लिए पुकार रही हैं लेकिन कोई भी उनकी मदद को ना आया। ये माशरा किस तरफ जा रहा है? खुदारा ऐसे बूढ़े लोगों की मदद किया करें।